हेलो गाइस, आप सब कैसे हैं। जावेद आरजे एक्सपेरिमेंट में आप सभी का स्वागत है। तो आप देख सकते हैं ये हम 4440 बोर्ड है, ये देख सकते हैं आप, सेलकॉन ब्रांड का है ये, आप देख सकते हैं। तो हमने देखिए एक कैपेसिटर गाइस यहाँ से निकाल रखा है और एक कैपेसिटर यहाँ से निकाल रखा है। ठीक है गाइस, देख सकते हैं आप, एक कैपेसिटर हमने ये यहाँ से निकाल दिया है और एक कैपेसिटर ये हमने यहाँ से निकाल दिया है, देख सकते हैं आप। तो गाइज हमने ये कैपेसिटर निकाल करके आप देखिए हमने क्या कर रखा है। हमने ये कैपेसिटर जो है एक पिन नंबर 7 पे है हमारा। ठीक है दोस्तों, हम काउंटिंग करके दिखा देते हैं आपको। देखिए ये हमारा फर्स्ट लेग है, 1 2 3 4 5 6 7। एक 7 नंबर पिन पे प्लस पॉइंट जुड़ता है हमारा कैपेसिटर का, जो 100 यूएफ का होता है। चाहे आप 16 वोल्ट ले ले, चाहे 25 वोल्ट। 25 वोल्ट ले तो बहुत ही बेस्ट होगा अगर आप 25 वोल्ट लेते हैं तो। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या होता है दोस्तों, पीछे की साइड से लगा होता है। तो आईसी की जो पिन की साइड होता है उधर हमारा पॉजिटिव पिन लगता है कैपेसिटर का, और जो हमारा दोस्तों नेगेटिव साइड होता है वो ग्राउंड में जाता है हमारा। और पहली नंबर पिन के साथ भी सेम बिल्कुल देख सकते हैं आप। ये देखिए ये हमारा पहला नंबर का पिन है, इसमें पॉजिटिव पिन रहता है और यहाँ हमारा ग्राउंड के साथ जुड़ जाता है, ग्राउंड का पिन कैपेसिटर का। तो दोस्तों इससे क्या होता है, जब हम ये बोर्ड आप मार्केट से खरीद के लाएंगे या फिर आप ऑनलाइन बोर्ड मंगाएंगे सेलकॉन का या मोंटी वगैरह का, तो दोस्तों इसमें सेम प्रॉब्लम यही आपको आएगी। किस चीज़ की, अगर आप ब्लूटूथ लगा करके आप मोबाइल से वॉल्यूम फुल खोलेंगे या फिर आपने कोई वॉल्यूम पोटेंशियोमीटर लगा रखा है, आपने मोबाइल से फुल कर दिया और आपने वॉल्यूम से फुल कर दिया, तो दोस्तों आवाज़ आपकी बहुत ज़्यादा फटने लगेगी, बहुत ज़्यादा बड़बड़ाने लगेगी। तो दोस्तों इसी का सोल्यूशन लेकर के आए हम। आप यहाँ पे 1K का रेजिस्टेंस या 2.2 का रेजिस्टेंस, मतलब जो हमारा कैपेसिटर का नेगेटिव पॉइंट है उस पर आप एक रेजिस्टेंस सोल्ड कर ले और ग्राउंड में दे दें, या 1K या 2.2K का। ठीक है दोस्तों, या 1K या 2.2K। अगर सिंगल बोर्ड है आपका, सिंगल आईसी का बोर्ड है आपका स्टूडियो, तो आपको एक 7 नंबर पिन के कैपेसिटर के साथ देना होगा। कैपेसिटर का माइनस का पिन आप निकाल लें और उसमें एक रेजिस्टेंस या तो 1K का या 2.2K का रेजिस्टेंस लगा करके आपको सीरीज में ग्राउंडिंग कर देना है। और आपका फर्स्ट नंबर का लेग 1 नंबर जो है ये, इसमें भी आपको कैपेसिटर का माइनस के साथ एक सीरीज में रेजिस्टेंस या 1K या 2.2K का आपको जोड़ करके ग्राउंड में दे देना है। देख सकते हैं हमने ग्राउंडिंग कर रखी है, ये 7 नंबर पिन के साथ है और ये 1 नंबर के साथ है, ये देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से करने से आपका साउंड बहुत ज़्यादा, आप वॉल्यूम फ़ोन से भी फुल कर देंगे, वॉल्यूम से भी फुल कर देंगे तो आपका साउंड नहीं फटेगा। एक जो इसकी लिमिट होती है वो लिमिट पे सेट हो जाएगा ये। तो दोस्तों हम आपको साउंड टेस्ट करा करके उसके बाद हम आपको, ठीक है गाइज, तो उसके बाद हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे। तो देख सकते हैं गाइज आप, हमारे ब्लूटूथ में लाइट आ गया है और हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं। हमारा कनेक्ट हो चुका है, तो आप देख सकते हैं साउंड इसका, देख सकते हैं हमारा स्पीकर चल रहा है और ये हमारा ब्लूटूथ पैनल पे देखिए हम वॉल्यूम बढ़ाएंगे गाइस। देखिए हम फ़ोन से वॉल्यूम बढ़ाएंगे तो यहाँ नंबर बढ़ेगा। तो आप देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं अभी कितना क्लियर साउंड आ रहा है गाइज। आप देख सकते हैं अभी कितना क्लियर साउंड आ रहा है। ठीक है गाइज, हमने कनेक्शन वगैरह पहले से कर रखा था कि ज़्यादा वीडियो बड़ी ना हो, हमको सिर्फ आपको समझाना था डिटेल में कि हम गेन कैसे सेट कर सकते हैं 4440 का। ठीक है गाइज, तो हम गेन सेट करते हैं कैसे, हम ये आपको बता रहे हैं। अभी देख सकते हैं आप साउंड कितना क्लियर आ रहा है। तो आप देख सकते हैं हमारा साउंड कितना क्लियर आ रहा है। तो हमने आपको प्रैक्टिकली दिखाने के लिए हमने कैपेसिटर के माइनस लेग पे एक वायर सोल्डिंग कर रखा है और हम इसको ग्राउंड से अटैच करेंगे। तो देखिएगा एक स्पीकर की आवाज़ कितनी तेज और कितने वाइब्रेशन होगा, हम आपको स्पीकर भी दिखाएंगे और एक हमारा स्पीकर नॉर्मल रहेगा। ठीक है गाइस, तो हम चेक करते हैं साउंड प्ले करके।
देख सकते हैं गाइस, ये स्पीकर हमारा नॉर्मल है और ये वाला देखिए एक चैनल है। तो देख सकते हैं गाइस, इसका वाइब्रेशन देखिए आप पेपर का, और इसका वाइब्रेशन देखिए गाइस। अब हम आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं गाइस, आपको दोनों में कुछ फर्क दिखा, हम दूर से दिखाते गाइस आपको, कहीं आप सोचे कि हम गलत दिखा रहे हैं। तो ये वायर हम ग्राउंड से अटैच करते हैं। देखिए गाइस, हमारा ये स्पीकर देखिए कितना वाइब्रेट कर रहा है। देखिए एक हमारा स्पीकर नॉर्मल है गाइस, देख सकते हैं, एक नॉर्मल है हमारा स्पीकर है। तो देख सकते हैं गाइस, हमने ऑडियो अपना कैसे बिल्कुल परफेक्ट सेट कर रखा है, आप देख सकते हैं। अभी हमारा ये हमारा फुल वॉल्यूम पे चल रहा है गाइस, आपको हम मोबाइल से दिखा देते हैं। ये देखिए, हमने फुल कर रखा है यहाँ से, ये देखिए 50% वॉल्यूम पे चल रहा है हमारा गाइस। आप देख सकते हैं, हम वॉल्यूम दबा रहे हैं, देखिए हमारा फुल वॉल्यूम दिखा रहा है गाइस। देखिए गाइस, देखिए गाइस, हमने 30% पे साउंड कर दिया। आप देख सकते हैं, हमने 30% पे साउंड कर दिया, ठीक है। हमने 30% पे साउंड कर रखा है और हमारा 30% पे देखिए कितना लो साउंड आ रहा है। तो गाइस, हमने एक चैनल में वायर शॉर्ट कर रखा है, तो हम देखिए एक अभी देखिए कितना तेज आवाज आएगी गाइस। देखिए गाइस, देखिए गाइस, हमारा एक स्पीकर बिल्कुल नॉर्मल है और एक स्पीकर देखिए कितना वाइब्रेट कर रहा है। तो देख लिया गाइस आपने कितना फर्क है, कितना डिफरेंस है। देखिए गाइस, तो देख सकते हैं गाइस, एक में हमारा कितना क्लियर साउंड है और एक में देखिए दोस्तों कितना तेज साउंड आ रहा है। दोस्तों आपने देख लिया कितना तेज साउंड आ रहा है। तो आपको प्रैक्टिस में आपको कैसा लगा गाइस हमारा, ये देखिए गाइस, हमने फुल साउंड कर दिया। No way. Simple refreshing facial wash with pro amino acids improves barrier and panthenol reduces moisture loss. Softer, smoother skin from the first wash. No berries. Powerful results, perfect for sensitive. तो गाइस, ये हमने वायरिंग पहले से कर रखा था। ये हमारा मार्शल का ट्रांसफार्मर है 1203 एम्पेयर का, ठीक है। देखिए 012 एम्पेयर का, और ये हमने कैल्ट्रॉन का कैपेसिटर यूज़ कर रखा है 25 वोल्ट 2200 UF। तो ये हमने सप्लाई वगैरह पहले से ही, और ये हमारा लेफ्ट राइट स्पीकर हमने पहले से ही कनेक्ट कर रखा था गाइज। और ये आप देख सकते हैं हमारा 7 नंबर पिन पे ये कैपेसिटर लगा हुआ है 25 वोल्ट 100 UF। ये देख सकते हैं, ये फर्स्ट नंबर पे है 25 वोल्ट 100 UF। और ये हमने 1K का रेजिस्टेंस लगा रखा है गाइज, देख सकते हैं आप। ये देखिए गाइज, 1K का रेजिस्टेंस है, हमने दोनों चैनल पे लगाया कि आप लोगों को प्रैक्टिकल करके दिखाना था। तो आप हमारे चैनल पे इसकी साउंड टेस्टिंग पहले से ही अवेलेबल है, आप वहाँ जा कर के इसकी साउंड टेस्टिंग आप देख सकते हैं। हमने पहले साउंड टेस्टिंग कर रखा है इसका, ठीक है गाइज। तो आज हमने इसकी चीज़ के लिए आपको नॉलेज दिया गाइज। आप एक बढ़िया सा एम्पलीफायर स्पीकर घर पे बना सकते हैं, चाहे तो आप टावर स्पीकर आपका कोई पड़ा हो पुराना, उसमें अगर आप 2 स्पीकर लगे हों और ख़राब हो रखा हो, तो आप ये
150 से 200 के बीच में ही आपको ऑनलाइन मिल जाएगा दोस्तों। अमेजोन पे, फ्लिपकार्ट पे भी आराम से मिल जाएगा, आप मंगा करके बना सकते हो, अपने होम थिएटर को रिपेयर कर सकते हो गाइज। ठीक है गाइज, इसमें कुछ खास वो नहीं रहता, सारी वायरें लगी आती है, स्पीकर की लेफ्ट राइट की वायर भी लगी आती है, ऑडियो इनपुट की लगी भी आती है। तो गाइज अगर आप ये चीज़ नहीं कर सकते तो आप जो वॉल्यूम में हमारा कनेक्शन होता है, वॉल्यूम का कनेक्शन पे लगा दें आप, और वॉल्यूम को बिल्कुल जीरो कर करके सेट कर ले अपने फुल वॉल्यूम के हिसाब से। ठीक है गाइज, तो हमारा वीडियो में बताने का मकसद यही था गाइज। और ये हमारा 6 इंच के बूफर हैं, क्लासिक के बूफर स्पीकर हैं, आप देख सकते हैं 6 इंच के। तो ठीक है गाइज, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखें गाइज, बीच में स्किप करके ना जाए। तो वीडियो को हम एंड करते हैं। थैंक यू मेरे दोस्तों।